guys, welcome back to our channel. वापस आओ अभी हम खा रहे हैं वेलकम बैक हम आज क्या करेंगे? आज हम क्वेश्चंस को आंसर करेंगे। हाँ, मोमो खाएंगे तुम्हारा नाम बता दो। मेरा नाम चुजोंग। पता है मेरा नाम क्या है? अब भएको तिमीहरूको अब यो चाहिँ भएको अब कति नंगा चलाने जो चाहिँ के सराउँछ को यिनीहरू तो पहला क्वेश्चन तो पहला क्वेश्चन है व्हाट्स योर बिगेस्ट किचन फेल? किचन फेल मेरे तो कुछ ये जैसा नहीं लगा वो को आप चीजें की नूर स्टार्ट करो पहले हाँ नूर के साथ, क्योंकि नूर अच्छा नहीं है कुकिंग पर। हम तो बनाते ही नहीं है फेल भी नहीं है। चुजोंग को तो क्या पूछे वो तो कुछ करता ही नहीं है। हम मैगी बनाता हूँ। म्यागी बनाता है ऐसा मत करो ना तुम्हारा चुरम तो मैं क्या बना रही हूँ? क्वेश्चन भी तो इंग्लिश में होना चाहिए सिलेंडर फट गई। सिलेंडर फट गई। पास्ता बनाता है ये हाँ मैंने एक बार घर में कोई नहीं था और मुझे बहुत भूख लग रहा था, इसलिए मैं पास्ता बना रही थी, लेकिन इतना ऑयली था कि मैं खा नहीं पाई और भूखा ही रही। फेंक दिए। मेरा तो ऐसा कुछ नहीं, मैं तो ठीक ठाक बना लेती हूँ। मेरो रोटी में मेरो रोटी मेरो भन्ने चाहिँ रोटी में मेरो दिल गया रोटी पे मेरा साइज छोटा हो गया। कभी सही नहीं हो सकता है। वॉल्यूम कम था मुंह में वैसे वॉल्यूम जो ना जब भी मैं रोटी बनाता हूँ ना या तो उसमें बहुत पढ़ लिया हार्ड हो जाता है ऐसे। अच्छा नहीं, कभी अच्छा नहीं बना पाता है रोटी। चल्ना है चल्ना है चलो चलो अच्छा चलो अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन निकल गया ना हमें टॉयलेट पेपर चाहिए। ल त अब हमको निकलना चाहिए ना अभी। नहीं निकाल चुजोङ तीन पेपर ही देंगे हमको भी। एक दे दो। एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन। बाय निकल के ले जाएंगे सब लोग। बाय एभ्रीवन बाय बाय। वो क्या बोलता है ये देखिए ना, मेरा अचार अलग हाँ है क्योंकि मैं वो ज्यादा वो क्या बोलता है तीखा नहीं खा सकती हूँ ना, इसलिए रामेन चैलेंज में इतना अच्छे से जीत लिया ये लड़की। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन बता दो। दूसरा क्वेश्चन है हैव यू एवर सेंट अ टेक्स्ट मैसेज टू द रॉन्ग पर्सन? तो हम अब इधर या किससे कौन की मुझे तो याद नहीं है वैसा तो। मुझे भी इतना याद नहीं है ऐसा तो। मुझे याद, आपको है? मुझे याद है। तो मैं हर बार अपने दोस्त को दोस्त के साथ नहीं चलती, मतलब बाजार और वैसे जगह में। तो लेकिन एक दिन वैसा प्लान हुआ था, तो मैं और मेरा दोस्त जाने के लिए चाहे कुछ तो अनकंफर्टेबल हो ना कुसुम मुझे बहुत अनकंफर्टेबल हो रहा है। तो क्या हुआ कि लेकिन मेरे दोस्त को मिलकर उसके बाद मैं आए छुंचुंग के साथ घूमा। हाँ मेरी बहन के साथ। हाँ मेरी बहन के साथ वो क्या बोलते उसको प्लान किया था। हाँ, और क्या हुआ कि मैंने टेक्स्ट कर लिया आई छुंचुंग को कि मैं पहुंचने वाली हूँ और मेरी दोस्त को अपडेट ही नहीं मिला। तो यार इतना टाइम लगा मुझे ये बोलने के लिए और मेरा ऐसे गुटुक हो रहा है वो ऐसा। मुझे भी एक याद आया, मेरा दोस्त के नाम तो नहीं बता सकते ना। मेरा एक दोस्त है, कॉलेज का एक दोस्त है और उसका नाम ना एक मेरा पहले का अक्वेंटेंस के सेम है ना, इसलिए मेरे एक दिन व्हाट्सएप में मुझे वो जब मैं कोलकाता में था तो मुझे कॉलेज स्ट्रीट जाना पड़ता था और मैंने सोचा कि मैं अपने दोस्त को पूछूंगी कि कॉलेज स्ट्रीट कैसे जाती है या फिर कुछ और फिर लेकिन मैंने वो जो अक्वेंटेंस है ना उसको टेक्स्ट बता दिया और वो भी शॉक्ड हो गए। मैंने जब कोलकाता के बारे में पूछ रही थी तो वो
सोचा कि मैं दिल्ली के बारे में पूछ रही थी और वो उसने टोटली क्वेश्चन ही चेंज कर दिया, तो फिर मैंने उसको कभी रिप्लाई नहीं किया, शर्म आया इसलिए। तो रिप्लाई तो करना चाहिए ना। हाँ, तुमको उतना ही रिप्लाई तो है। करना था पर। ठीक है, तो हम दूसरे क्वेश्चन के और निकलते हैं। नैपकिन पेपर से भी रेस्ट आप Okay. What's a holiday that doesn't exist that you'd like to create? Whatever does not exist, we can't imagine. क्वेश्चन ले। तो मेरा बर्थडे, मेरे लिए सब दिन क्योंकि मुझे मेरे holiday बर्थडे में चाहिए। ना वो छुट्टी नहीं मिलता है ना ज्यादातर। मेरे लिए- जब मैं स्कूल में भी था तब भी स्कूल ही लगता था, इसलिए। मेरे आपको लिए बताइए। जब वो वेदर ऐसे होता है ना, पानी पड़ रहा होता है ना, हाँ। तब हाँ, वो भी बहुत अच्छा सोचा आपने। मुझे तो एवरी डे छुट्टी चाहिए होता है। मुझे सोना अच्छा लगता है अब जब पानी पड़ रहा है तब तो आज मुझे भी होगा तो बहुत अच्छा होता है, ऐसे ही होता है। और What is one thing you refuse to share? क्या? मलाई पो सोध्छ नि होला के वो तो depends on person. मुझे किसी को शेयर करने, किसी के साथ शेयर करने पसंद है, किसी के साथ नहीं है, वैसा होता है। तुमको? मेरा जर्नल, वो तो ऑफ कोर्स वो तो पर्सनली है ना। अंदर वही तो सोच रहा है ना क्वेश्चन भी, मुझे वही तो कहना है। ठीक है, हम इनको बोलो ना, हिंदी से बात करो ना। खाना शेयर करना नहीं पसंद है। वो तो दिख रहा है हमें। मैले सेयर गर्नु मन नपर्ने हैन। Excuse me. छैन त्यस्तो सेयर नगर्ने। वैसा नहीं है शेयर करने के लिए। ठीक है, तो अब आप पढ़े, लेकिन आपका तो आँखा तो अच्छा नहीं है, आप पढ़ सकते हैं। आप भी नहीं पढ़ सकते, तो हम ही पढ़ेंगे। If you could eat only one food for the rest of your life, what would it be? Rice. राइस ही। हमने ये लास्ट टाइम भी क्वेश्चन किया था ना। हाँ, राइस ही पर। हाँ, क्योंकि हाँ, तुम्हारा? राइस ही। क्योंकि हम लोगों को 2-3 दिन में राइस नहीं खाने से क्रेव होता है ना राइस। if you could have an unlimited storage of one thing, what would it be? मुझे पता है, खाना। हाँ, शायद खाना है। या फिर पैसा, क्योंकि पैसा है तो खाना किन सकते हैं। हाँ, वो बहुत अच्छा है। वो कुछ भी आप खरीद सकते हैं। अगर तुम्हारे पास पैसा है, अगर दुकान ही कोविड के जैसा बंद हुआ तो फिर कैसे होगा? पैसा है तो ऑनलाइन से भी कर सकते हैं। पैसा है तो जेब भी हो सकता है। मेरे लिए पानी। हम पानी खरीद सकते हैं पैसे के साथ। पानी नहीं है तो कुछ भी नहीं होता है। हो गया मोमो? लेके आना पड़ेगा मोमो। मैं लेकर आऊं? अब छोटा सा ब्रेक और ओह माय गॉड, अगला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, What's the weirdest nickname you've ever had? नौरंग। मुझे पसंद है क्योंकि मेरा क्या बोलता है, आपा बुलाते, लेकिन वो मेरा है चरमचुरुम। मुझे तो लगता है कि अनम ने ही लगाया है ये निकनेम, क्योंकि अनम ही बुलाती है मुझे ये। मेरा तो क्या है, मुझे तो कोई नींबू बोलता है ना। आपका? चुमू। चुमू बोलता है। चुमू। हम लोगों को पता ही नहीं था, अभी पता चला। हमें भी नहीं पता था। मेरे माँ ने रखा था मेरा नाम, चुमू बोल के बोलाता था मेरे माँ ने, पर माँ नहीं, इसलिए वो नाम भी आ रहा है। ठीक है, आप आज से आपको अनम चुमू बोलते हैं। नहीं, हम चुमू ही बोलेंगे, अनम नहीं था। तो अब अगला क्वेश्चन, What would you describe yourself as naughty or nice? Why you say so? हम लोग नॉटी भी है, लेकिन बहुत नाइस भी है। हाँ, वो तो है। लेकिन ऐसा है ना, नॉटी जो आदमी नॉटी है उसका मतलब तो वो नहीं है कि वो नाइस नहीं है ना। वो पता है आप लोगों को कौन नाइस नहीं होता है? जो लोग छुप के बदमाश करता है वो लोग होता है, छुपा वाला करता है ना, वो लोग होता है अननाइस। और हम तो अच्छा है, बदमाश भी है लेकिन अच्छा भी है। हम जो करते सब लोगों को पता भी होते है, सब लोगों को दिखता भी है, लेकिन जो छुपा के करता है ना, वो होता है बहुत, पता नहीं कैसे बोलूं। मुझे नहीं,
बहुत तेज साइट होता है। हाँ। तुम नॉटी नहीं हो। कितना लोग कभी-कभी नॉटी तुम होता है naughty पर होते ना अच्छा तो होता है ना, लेकिन आदमी तो अच्छा ही होता है ना, लेकिन कितना लोग तुम्हारा मीनिंग भी बता दो ना अंत कितना लोग नॉटी नहीं होता है लेकिन हमारा कितना मीनिंग बुरा होता है, बताइए ऐसा तो होता ये है। लोग मुझे मार देंगे। नहीं नहीं बताओ ना अंत नहीं इट्स ओके। अब वही है, वही same same। goes। कट लो, ठीक है, आयरॉनिक करता हूँ। तो अब दूसरा, what do you wish you were really good at? Everyone, because of the pressure from adults, like everyone thinks that we ये सब लोगों because वो pressure होता है ना, क्या बोलता है बड़े लोगों से अच्छे से पढ़ो बोल के इसलिए हम लोग सब लोगों को ये क्या बोलता है मन में होते हैं कि काश हम अच्छा स्टूडेंट हो, काश हम ज्ञानी हो वैसे। तुम्हारा? हाँ मेरा भी वही है, अनम का भी वही है। इवन तो मेरा उतना ज्यादा प्रेशर नहीं, लेकिन हमें ही भीतर से डर लगकर आता है। तब दूसरा, अलिक ठुलो बोल्नुपर्छ किनभने यो ठुलो त्यो के टाढो भएर फोन राम्रो सुन्दैन। what is your favorite item of clothing? शायद जॉगर्स या जो भी है, ट्रैक या फिर जो भी है बट कंफर्टेबल होना चाहिए वही। कभी कभी हम लोग जैसे कि घर वगैरह जाते हैं ना, उस टाइम तो हम लोग कंफर्टेबल कपड़े पहन के ही जाते हैं ना, वही है। मुझे मफलर बहुत पसंद है। तुम्हारा? मुझे यूनिफॉर्म बहुत पसंद है। तुम्हारा ड्यूटी का यूनिफॉर्म? ड्यूटी का यूनिफॉर्म। और क्वेश्चन हम बिजी है। हम बिजी है क्वेश्चन बिचारा। क्वेश्चन गरेर चाहिँ खानु पनि पाएको छैन होला। अच्छा सु मफलर ए खै इफ यू कुड बी एन एनिमल व्हाट वुड यू बी? मैं हाँ वो हमको तो हम भी मंकी, लेकिन मंकी तो बोलना पसंद नहीं है। मंकी पसंद मंकी तो नहीं बोलना। नहीं, मेरो मंकी पसंद हो। मुझे टाइगर, क्योंकि टाइगर हाँ लेकिन मैं मंकी जैसे ही तो। जंगल का। नहीं, लायन इज द किंग ऑफ द जंगल। नहीं, मुझे टाइगर ही बनना है। मुझे ऑक्स, मुझे ड्रैगन होना है। ऑक्स लेकिन ड्रैगन अब नहीं है ना? नहीं ऑफ कोर्स नहीं है ड्रैगन, लेकिन ड्रैगन बहुत कूल है। would you rather have a home on the beach or in the mountains? In the Mountains. हाँ। माउंटेन। ये बीच वगैरह बीच में जाना पसंद है लेकिन क्योंकि हम यहाँ पर हिली एरिया में बड़े हुआ है। हाँ, इसीलिए हमें यहाँ ही पसंद है। जाने का मन करता है बाहर भी, प्लेन साइड में भी, लेकिन बहुत गर्म होता है और मुझे गर्म जगह पसंद नहीं। वेकेशन वगैरह के लिए तो अच्छा है, लेकिन बैक तो आना तो इधर ही पसंद है ना, लाइफ टाइम बिताने के लिए इधर ही ठीक है। और है ना? और तुमको बाहर जाना है? नहीं जाना है। जाना का आंसर। सो आई गेस उतना ही है आज के लिए क्वेश्चंस। हाँ, क्योंकि बहुत लंबा होगा तो आप लोगों को अच्छी लगेगा। हमारा आंसर है संपलक योर। अगर आप लोगों को कुछ पूछना है तो आप लोग हमारे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। हम किसी दिन फिर ऐसे ही बैठ के क्वेश्चन आंसर्स कर सकते हैं। क्वेश्चंस ज्यादा आए तो करेंगे। लेकिन आप लोग कमेंट ही नहीं करते। प्यार ही नहीं करते, वरना हमसे प्यार प्यार तो करते हैं, दिखाते नहीं है। मुझे अपने आप को बहुत क्रिंज लग रहा है अभी, लेकिन खा मुझे, तुम खाओ तो अच्छे से। मुझे तो मोमो भी हो गया। मुझे अब भी हो हम गया ये मोमो। हमारा लास्ट मोमो है। वैसे अच्छा पर मैं बहुत सूप सारा। पीऊंगी जाके अभी किचन पे। मेरा सूप तो आज के लिए इतना ही है। लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट भी कर दीजिए। बाय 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 एवरीवन। बाय।